आज कितनों दिन बाद आए थे क्रिकेट खेलने, लेकिन वह हुआ जिसका कोई उम्मीद नहीं था। देखो 3 बजे के करीब इस कड़कती धूप में अपने इस सभी मित्रों के साथ आता हूँ क्रिकेट खेलने के लिए। फिर हमें इस लड़का से मैच लगता है, फिर टॉस होने पर हम बैटिंग हार जाते हैं। फिर हमारा फर्स्ट बॉलर ही सेकेंड बॉल पे चौका पीटता है। एक ओवर तो जैसे तैसे करके निकल जाता है। सेकेंड ओवर में बैटर थोड़ा चेंज होता है। फिर इस मैच का असली प्लेयर आता है और वो भी एक झटके में चले जाता है। फिर धीरे धीरे रन भी बन रहा था और धीरे धीरे विकेट भी गिरते जा रहा था। आखिरकार लास्ट ओवर में सभी प्लेयर ऑल आउट हो ही जाता है। हम लोग का 5 ओवर में 25 रन मारना है। एक गलत शॉट खेलने की वजह से हम लोग का बॉल ही फट जाता है। फिर न्यू बॉल आता है और फिर से हम लोग का मैच स्टार्ट होता है। हम लोग का बैटर अच्छा बैटिंग करते करते आखिरकार ये मैच मैं जीत ही जाता हूँ। बाकी आप फॉलो सब्सक्राइब कर लेना।